हेलो अशु। पापा इधर देखो बेटा, क्या कर रहे हो? जानवर तो बचाने जाए। जानवर को बचाने जा रहे हो? क्या हुआ है आपके जानवर को? हमला हो गया है। हमला हो गया है? हाँ, अच्छा, किसने हमला कर दिया? डायनासोर ने। अरे, डायनासोर ने भेड़ पे हमला कर दिया है। हाँ, आपने डायनासोर को मार दिया? हाँ, स्पाइडरमैन ने अच्छा, और मारा आपकी है। भेड़ देखें ठीक है? अरे हाँ, इसको तो स्पाइडर मैन ने बचा लिया अपनी गन से। और क्या हुआ है? और आगे और हिरन है। आगे और है? हाँ, अरे, आगे एक शेर ने भी हिरन पे हमला कर दिया है। शेर को मार दिया आपने? कितना खतरनाक शेर है ये देखो। अरे वाह, इसको भी मारो, स्पाइडरमैन की गन से इसको भी मारो। शाबाश। और क्या हुआ है? और उधर भी डायनासोर है। किधर डायनासोर है? उधर। उधर? हाँ, इधर भी हमला हो गया है, रुको देखें। अरे, इसने किस पे हमला कर दिया है? इसको स्पाइडरमैन की गन से जल्दी से मारो। और मारो और मारो और मारो और मारो और मारो। शाबाश। ये क्या, कौन से जानवर पे हमला कर दिया? ये तो एक कैट है। हाँ, अरे, वेरी गुड। और अशु, आपने सबको बचा लिया? अभी और है। इधर देखिए, अभी और है। हाँ, अब कौन है? चलो स्पाइडरमैन को धीरे से लेके चलो। धीरे धीरे से लेके चलो, चलो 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 चलो, चले चलो, चले चले चले। अरे, यहाँ पे तो एक शेर ने जिराफ पे हमला कर दिया है। मारो इसको, मारो। अरे, शेर तो मर नहीं रहा, मर गया। और मारो इसको। शाबाश। जिराफ को जल्दी से उठाओ, देखो ये ठीक है। देखो, ठीक है। दिखाइए, देखें। अरे, वेरी गुड, ये तो अभी ठीक है। अगर और देर करते तो जो है फिर शेर इसको मार देता। और मरे हुए जानवर कहाँ हैं? अच्छा, इनको आपने इधर रख दिया? अरे वाह, इनको एक ट्रक पे रखो जल्दी से, इनको चले जंगल लेके। ट्रक को बुलाओ जल्दी से। ट्रक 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 आ गया। ट्रक को बैठा लो जल्दी जल्दी से। इन जानवरों को रखो इस पे, जल्दी से रखो। और शेर कहाँ गया? जल्दी से उसको भी बुलाओ आ जाओ तुम। जल्दी से। चारों आ गए। अब इनको ले चलो धीरे धीरे से ले चलो जल्दी से। रुको रुको रुको, इनको ले चलो ले चलो ले चलो। इनको ले चलो। और छोड़ो छोड़ो छोड़ो, आप छोड़िए इनको, यहाँ पे गिरा दो इनको। अब सही वाले जानवर कहाँ हैं जिनको आपने बचाया है? ये यहाँ पे हैं। इनको ट्रक पे रखो, जल्दी से लोड करो। जल्दी से रखो, इनको ले चलो। इन इनको स्पाइडरमैन से मिलाओ जल के। ये लोग स्पाइडरमैन को थैंक यू बोलेंगे। स्पाइडरमैन ने इनकी जान बचाई है। किसने जान बचाई है? स्पाइडरमैन ने। चलो इनसे कह दो थैंक यू, बोलो चल के स्पाइडरमैन को। चलो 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 चलो, जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी चलो। जानवरों से बुलवाओ जल्दी से, कह दो सब लोग जल्दी से थैंक यू बोलो। थैंक यू स्पाइडरमैन। स्पाइडरमैन कितना अच्छा है, स्पाइडरमैन ने सारे जानवरों की जान बचा ली है। आप भी स्पाइडरमैन को थैंक यू बोल दो। थैंक यू स्पाइडरमैन। चलो अब जानवरों को इधर ले आओ जल्दी से, वापस से लेके आओ जल्दी से। जल्दी से लेके आओ। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। हाँ, इनको सब जानवरों के पास यहाँ पे उतार दो सब धीरे से। अरे रे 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 रे। हाँ, वेरी गुड। चलो वेरी गुड। चलो डंपर को छोड़ दो उधर वहाँ पे। वेरी गुड। डंपर को खड़ा कर दो अपनी जगह पे। वेरी गुड। और अशु, अच्छा ये बताओ, अभी और कौन सी वीडियो बनेगी? हैं?